Please subscribe and hit the bell icon for daily notifications. हेलो एंड वेलकम। मैं हूं शगुफ्ता और आप देख रहे हैं माय किचन माय डिश। दोस्तों, आज हम बनाएंगे अरवी के पत्तों की बहुत टेस्टी सी भजिया कह सकते हैं या रोल कह सकते हैं, या फिर इसे ईस्टर्न नॉर्थ इंडिया में रिकवच के नाम से जाना जाता है। इस रेसिपी को दो चीज़ों से बनाते हैं, चने की दाल और अरवी के पत्ते। तो ये देखिए, मैंने लिए हैं अरवी के पत्ते, छोटे और बड़े सब मिलाकर कुछ 10-12 पत्ते हैं। ये मैंने 2 बंच लिए हैं। उसने एक एक बंच में 6-6 पत्ते बांधे थे, तो मैंने 2 बंच लिए हैं। और मैंने बिल्कुल नाजुक वाले छोटे छोटे पत्तों का बंच लिया है। और ये चने की दाल है पिसी हुई। मैंने चने की दाल को रात को भिगो दिया और सुबह उसे मैंने बिल्कुल बारीक मिक्सी में पीस लिया। तो इस तरीके की कंसिस्टेंसी हुई है। उसमें मैंने आधा कप पानी डाला है। और ये है प्याज और हरी मिर्ची का पेस्ट पिसा हुआ। तो ये उसका मसाला है। तो इस दाल को देखिए, हम शुरू करते हैं बनाना। तो इसे ऐसे फेंटेंगे। इसे एक ही साइड के मोशन में फेंटना है, कभी इधर कभी उधर नहीं फेंटना है। तो ये देखिए, फेंटना शुरू करेंगे और इसमें हल्दी डालेंगे। हल्दी डालने के बाद इसके अंदर हम डालेंगे हरी धनिया और सोया बारीक कटा हुआ, थोड़ा थोड़ा अपने टेस्ट के हिसाब से आप डालें। और इसे फिर से फेंटेंगे। इसे इस तरीके से जब एक ही मोशन में फेंटते हैं तो ये दाल फूल जाती है, फूल के लाइट वेट हो जाती है, बिल्कुल उस तरीके से जैसे कि विप्ड क्रीम हो जाती है। अब ये फूल चुकी है तो मैं इसके अंदर मिलाऊंगी ये मसाला, प्याज और लहसुन, प्याज और मिर्ची का पेस्ट, हरी मिर्ची और प्याज का पेस्ट। नमक आप देखिएगा, हम इसमें सबसे लास्ट में डालते हैं। अगर नमक शुरू में डाल देते हैं तो ये दाल फूलती नहीं है, बैठ जाती है। उसको बैठना कहते हैं, मीन्स वो फूलती नहीं है, लाइट वेट नहीं होती। तो इसे ऐसे ही फेंटते रहेंगे। करीब इसे 7-8 मिनट तक फेंटना है इस तरीके से। तो ये फूल गई है दाल। अब मैं इसमें नमक डालूँगी। मैंने नमक डाला 1.25 चम्मच। आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें। मैंने 1 गिलास दाल ली थी और उसे भिगोया था। तो ये देखिए, इस तरीके से मैंने फेंटा। अब ये कंप्लीट फूल गई है। इसकी पहचान ये है कि जब इसे हाथों में लेकर गिराते हैं तो वो हाथ में से गिरती नहीं है। और ये मैंने दूसरी तरफ हॉट प्लेट के ऊपर रख दिया है पैन, और उसमें मैंने डाल दिया है 1.25 लीटर पानी और इसे गर्म होने देंगे। जब तक ये गर्म होता है तब तक उधर मैं बाकी का प्रोसेस कर लेती हूँ। तो देखिए, दाल मेरी अच्छी तरीके से फूल गई है। इसे हम चेक करेंगे फूली है कि नहीं। तो इसको चेक करने का ये तरीका है कि इतना सा उठा के जब ऐसे गिराते हैं तो वो गिरती नहीं है। जब उसे अंगूठे से धक्का देते हैं तब वो गिरती है। तो इसका मतलब ये है कि ये अच्छी तरीके से फूल गई है दाल। जैसे उड़द की दाल का फूला हुआ चेक करते हैं तो पानी में डाल के चेक करते हैं। इसे पानी में डाल के नहीं चेक करते हैं, इसे हाथ से चेक करते हैं। अब वो दाल कंप्लीट हो गई। अब इधर ये पत्तों की तैयारी कर लेते हैं। तो इन पत्तों में अगर डंठलें बहुत मोटी हो तो उन्हें ऐसे साफ़ करें चाकू की मदद से, नहीं तो डंठल को कैंची से काट देंगे तो बस हो जाएगा। तो मैंने देखिए, मेरे नाजुक से पत्ते हैं तो मैंने डंठलों को किचन सीजर से काट दिया है, इस तरीके से काट दिया है। अब इन्हें मैं इस ट्रे में बिछाऊंगी और इनके ऊपर वो दाल के पेस्ट को लगाऊंगी। तो मैं सबसे पहले सबसे बड़े पत्ते को ट्रे में रखूंगी और इसके ऊपर मैं दाल को लगाऊंगी। पूरे पत्ते को इस दाल से कवर कर दूंगी मैं, दाल के पेस्ट से। ईस्टर्न नॉर्थ इंडिया के लोग इस रेसिपी को बहुत पसंद करते हैं। जब अरवी के पत्तों का सीज़न होता है तो हर घर में ये रेसिपी बनाई जाती है और लोग बहुत मज़े से एंजॉय करते हैं, चाय कॉफ़ी के साथ भी और खाने के साथ भी। इसे दाल चावल के साथ भी खाने में बहुत मज़ा आता है। तो देखिए, आप देखिएगा कि मैं चने की दाल के पेस्ट से इसे कैसे ढक रही हूँ। जब आप बनाएं तो आप भी ऐसे ही बनाएं। दाल को फेंटने में भी बहुत केयरफुल रहें और इन मसालों इसको इसके ऊपर लगाने में भी केयरफुली पूरे पत्ते को ढकते हुए इसके ऊपर दाल को लगा दें। इसके ऊपर से ये दूसरा पत्ता बिछाया।
पत्तों को धोकर साफ़ करना बहुत ज़रूरी है। उसे धोकर मैंने साफ़ कर लिया था और पानी को बिल्कुल सुखा दिया था किचन टॉवेल से पोंछ के। तो ये भी करें। बहुत मोटे मोटे, बहुत हेल्दी पत्ते ना लें, नाजुक नाजुक से छोटे छोटे पत्ते लें। इसके ऊपर से फिर तीसरा पत्ता बिछाएंगे। हम टोटल 6 पत्ते बिछाएंगे इसके ऊपर और उन्हें इस दाल से ढक देंगे, कवर कर देंगे। ये बहुत छोटा सा पत्ता है, बहुत नाजुक सा पत्ता है, इसीलिए मैंने ढक दिया। मीन्स पत्ता दाल का पेस्ट, पत्ता दाल का पेस्ट, पत्ता दाल का पेस्ट, इसे ऐसे प्रिपेयर कर दिया। इसे स्टीम में पकाना है, तो उसके लिए आपने देखा कि मैंने गैस के ऊपर पैन में पानी गर्म होने रख दिया है उसका स्टीम तैयार करने के लिए। इसके ऊपर एक बड़ा पत्ता रख दिया फिर से, और उसे भी दाल से ढक दिया, दाल के पेस्ट से ढक दिया। इस दाल के पेस्ट का टेस्ट बहुत अच्छा होता है। उसमें मसाले ज़्यादा नहीं पड़े हैं, सिर्फ प्याज, हरी मिर्ची और हरी धनिया और सोया की बारीक कटी हुई भाजी और नमक, बस इतना ही मैंने डाला है, और हल्दी डाली है। तो इतनी चीज़ों से इसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है। मीन्स आपको ऐसा लगेगा कि ये इतनी सी चीज़ों से ये क्या बना रही है, लेकिन जब आप इसे खाएंगे तो आपको पता चलेगा कि ये कितना टेस्टी है। बहुत से लोग इसे पात्रा रोल कहते हैं। अब इसे ऐसे देखिए फोल्ड करना स्टार्ट करेंगे, रोल करते हुए दोनों साइड से दबा देंगे। आपने देखा वीडियो में, मैंने दोनों साइडों से पहले उन्हें ज़रा ज़रा फोल्ड किया और फिर ऐसे बड़ा सा रोल बना दिया। कम पत्तों का पतला सा रोल बनाए तो भी अच्छा है, 3-4 पत्तों का ही बनाए तो भी बहुत अच्छा होता है ये, क्योंकि बहुत मोटा हो जाता है तो उसे हैंडल करना थोड़ा मुश्किल होता है। अब ये देखिए पानी में उबाल आ गया है, तो मैं इसके ऊपर एक रखूँगी ये सब्जियां धोने वाली थाली, जिसमें होल है, तो उससे स्टीम ऊपर आएगा। तो इसे मैंने रख दिया और अब इसके अंदर मैं रखूँगी वो रोल को, रिकवच के रोल को इस तरीके से इसमें रखूँगी और इसके ऊपर से फिर से थोड़ी दाल और लगाऊँगी। तो वो जब खाने चलेंगे तो बाहर से भी दाल का पेस्ट जो है पका हुआ आएगा, स्टीम में पका हुआ। तो ये मेरे हाथों का मूवमेंट आप देखिएगा। अब इसके ऊपर से फिर से मैंने दाल की पेस्ट को लगा दिया है और अब मैं इसे ढक कर 20 से 25 मिनट तक पकाऊंगी। मीन्स तब तक पकाऊंगी जब तक कि वो अंदर तक पूरे दाल और पत्ते सब पक जाएं। और इसे इतना पकने में 20 से 25 मिनट लगेंगे। मैंने ढक दिया है, आँच को मैंने थोड़ा सा कम किया है, मीन्स मीडियम हाई पे रखा है आँच को। और ये देखिए 20 से 25 मिनट कंप्लीट हो गए। मैंने स्विच ऑफ कर दिया है, हीट का टेम्परेचर का स्विच ऑफ कर दिया है और मैं अब इसे इसमें से निकाल लूँगी। ये मैंने चेक किया है, पूरा अच्छी तरीके से पक गया है। इसे चेक करने के लिए मैंने एक टूथपिक को इसके अंदर डाला और वो बिल्कुल क्लियर बाहर आई। तो बस अभी अगर ये पतला होता तो बड़ी आसानी से बाहर निकल आता। तो मैं रेकमेंड करूँगी कि आप जब बनाएं तो पतला ही बनाएं। मैंने बहुत मोटा सा रोल बना दिया है। अब मैं इसे कट करूँगी स्लाइसेस की शक्ल में ऐसे। ये देखिए बहुत केयरफुली काटे, वैसे वो बड़ी आसानी से स्टीम में पके हुए हैं और बिल्कुल हार्ड हो चुके हैं। जो पेस्ट था वो बिल्कुल अच्छे से पक गया है और अब वो हाथों में लग नहीं रहा है, पक चुका है। और इसे ऐसे स्लाइसेस काट लेंगे। इन्हें आप इसी तरीके से स्टीम किए हुए स्लाइसेस को खा सकते हैं या फिर इन्हें इस तरीके से हल्का फ्राई कर सकते हैं। हल्का फ्राई करने में आप चाहें तो इन्हें ऐसे ही फ्राई कर लें और चाहें तो इसके ऊपर नींबू और मिर्च छिड़क कर फ्राई करें तो वो बहुत स्पाइसी हो जाते हैं और बहुत टेस्टी लगते हैं चाय कॉफ़ी के साथ में। बारिश के दिनों में चाय कॉफ़ी के साथ इनका मज़ा लेना बहुत अच्छा लगता है।
अब ये देखिए थोड़ा सा तेल डाला मैंने, उसके अंदर मैं इन स्लाइसेस को इस तरीके से डालकर फ्राई कर लूँगी। इनके ऊपर मैं थोड़ा थोड़ा लाल मिर्च का पाउडर और नींबू छिड़क के बनाने जा रही हूँ। कुछ मैंने सादे भी रखने वाली हूँ। ईस्टर्न नॉर्थ इंडिया की डिशेस में से ये थोड़ी सी मुश्किल सी डिश है, लेकिन बनाने वाले बड़े शौक़ से इसे बनाते हैं और खाने वाले बड़े शौक़ से इसे खाते हैं। तो आप भी बनाइए, खाइए, खुश रहिए, अपने दोस्तों रिश्तेदारों को खिलाइए। देखिए मैंने मिर्ची छिड़क दी है, थोड़ी थोड़ी लाल मिर्च का पाउडर छिड़का है मैंने, और उसके ऊपर मैंने नींबू छिड़क लिया है, नींबू का रस। और अब इन्हें अलट पलट करके मैं क्रिस्पी फ्राई कर लूँगी। शैलो फ्राई कर रही हूँ मैं। बहुत से लोग इसे बहुत स्पाइसी बनाते हैं। मैंने तो सिर्फ लाल मिर्च और नींबू छिड़का है। बहुत से लोग इसे एकदम लहसुन, प्याज, मिर्ची और अदरक का मसाला पीसते हैं, उसमें नींबू और नमक मिलाते हैं और फिर उससे इन पीसेस को, इन स्लाइसेस को उसके अंदर डिप करके फ्राई करते हैं, डीप फ्राई करते हैं। मैं इन्हें ऐसे बनाना पसंद करती हूँ क्योंकि ये बिल्कुल लो कैल हो जाता है। स्टीम भी है में कि बनाया हुआ ये बहुत ही लो कैलोरी होता है। वेट कॉन्शियस लोगों के लिए ये बहुत अच्छी डिश है। पेट भी भर जाता है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है, और ऑयल भी इसमें ज़्यादा यूज़ नहीं होता है। और ये पत्ते बहुत फ़ायदेमंद होते हैं पेट के लिए, तो आप इन्हें ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए। अरवी के पत्तों के सीज़न में जब अरवी के पत्ते मिलते हैं तब आप इसे ट्राई कीजिए। एक एक करके मैं इनको निकाल लूँगी। और ये बहुत अच्छे फ्राई हुए हैं मेरे, क्रिस्पी क्रिस्पी से फ्राई हुए हैं और बहुत स्पाइसी और बहुत चटपटे। मैं इन्हें चाय के साथ में इनका मज़ा लेने जा रही हूँ। आप जैसे चाहे वैसे इन्हें एंजॉय करें। पराठों के साथ में या टिफ़िन बॉक्स में पराठों के साथ में भी इन्हें देना बहुत अच्छा लगता है और ले जाने वाले और खाने वाले को बहुत अच्छा लगता है। कितनी तारीफ़ करूँ इस रेसिपी की, कम है। तो आप भी बनाइए, और जब बनाए तो फ़ोटोज़ क्लिक करके मेरे एफबी के पेज पर हो सके तो पोस्ट कीजिए। और वीडियो मेरा पसंद आया है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलिए। टेक अ वेरी गुड केयर ऑफ़ योर सेल्फ एंड योर फैमिली। बाय।